भारत के दिल्ली, यूपी, बिहार, मध्य प्रदेश, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश के कई शहरों में भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं। भूकंप का केंद्र नेपाल था, इसलिए नेपाल में ज़्यादा तबाही हुई। नेपाल के एक घर में गिरने से 6 लोगों की मौत हो चुकी है। मंगलवार को देर रात भारत चीन नेपाल की रात्रि 1:57 पर भूकंप के तेज झटके महसूस किए गए। इनकी तीव्रता 6.3 मापी गई। पूरे उत्तर भारत में भूकंप के झटके महसूस किए गए। ऐसे ही जानकारी के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।